हेलो दोस्तों। सबसे पहले हम एसूस के लैपटॉप के नीचे के बेस के स्क्रूज खोलेंगे। इस पे 10 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोलेंगे। जो हिंज के स्क्रूज होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, और जो बैटरी वाली साइड में लगे होते हैं सेंटर में, वो थोड़े से पतले स्क्रू होते हैं पर लंबे होते हैं। बाकी के जो स्क्रूज 6 स्क्रूज हैं वो सभी सेम साइज के हैं। इस मॉडल में मदरबोर्ड बेस पे अटैच किए होता है, तो हमारा जो टच पैड है वो बाहर की तरफ निकलेगा। अभी हमने सभी स्क्रूज खोल लिए। अभी हम पैनल को खोल के फिर हम ओपनर की मदद से टच पैड और बेस के बीच में जो गैप होगा उसमें हम ओपनर डाल के इसके जो प्लास्टिक के लॉक से इसे अनलॉक करेंगे। टच पैड को आपने पकड़ के रखना है, ये एकदम ऊपर की तरफ गिरे ना, क्योंकि कीबोर्ड और टच पैड की वायर अटैच की होती है मदरबोर्ड के साथ। ये आप देख सकते हैं, इस पे कीबोर्ड और टच पैड की वायर लगी हुई है। हमने टच पैड को अनलॉक करना है, वायर निकल जाएगी। कीबोर्ड को भी अनलॉक करना है और वायर को खींच लेना है बाहर की तरफ। ये हमारा टच पैड और कीबोर्ड अलग हो गया है। अभी आप देख सकते हैं इस पे हमारी जो बैटरी वैसी लगी हुई है, इसे वैसी रहने तो हमने शट डाउन किया हुआ है प्रॉपर्ली। अभी हमने जो हार्ड डिस्क खोलनी है, एक हार्ड डिस्क को स्क्रू लगा हुआ है, एक डीवीडी ड्राइव को स्क्रू लगा हुआ है। वैसे डीवीडी ड्राइव के स्क्रू को खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर फिलहाल हमने इसमें वीडियो में खोला हुआ है। हार्ड डिस्क को हमने स्लाइड कर लेना है, स्लाइड करके ऊपर उठा लेना है। हार्ड डिस्क की जो केसिंग है, इस पर 4 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोलेंगे। अभी हम हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लेंगे। अभी हम इसमें एसएसडी डालेंगे। हमारे पास क्रूशियल की एसएसडी है 240 GB। जैसे हमने इसके स्क्रूज केसिंग के खोले हैं, ठीक वैसे ही हमने इसके स्क्रूज को टाइट कर देना है। अभी हमने जो हार्ड डिस्क को इसका रख के अंदर की तरफ कनेक्टर की तरफ स्लाइड कर लेना है। फिर इस पे एक स्क्रू दिया हुआ है हार्ड डिस्क का, उसको टाइट कर देंगे, और जो हमने डीवीडी ड्राइव का एक स्क्रू निकाला था वो भी हम टाइट कर देंगे। अभी हम टच पैड को लगाएंगे। सबसे पहले हमने इसकी जो केबल से कीबोर्ड और टच पैड की, इनको अटैच करना है। कीबोर्ड की केबल को हमने अंदर अटैच करके फिर हमने लॉक कर देना है।
ठीक है, ऐसे हमने टच पैड की केबल को इंसर्ट करके लॉक कर देना है। टच पैड की केबल का आपने ध्यान रखना कि इसकी आगे की जो पिन्स है वो बेंड ना हो। अगर फिंगर टिप से नहीं हो रहा तो आप ट्वीज़र की भी मदद ले सकते हैं। अभी हम सभी तरफ से प्रेस कर लेंगे ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपरली अटैच हो जाए। आपको लॉक की साउंड भी आएगी जब वो अटैच होगा। अभी हम एक बार ऑन करके चेक कर लेंगे। ये हमारा लैपटॉप ऑन हो चुका है। अभी हम इसे ऑफ करके इसको हम सभी जो बेस के स्क्रू से इसको हम टाइट कर लेंगे। अगर आपको स्क्रूज का नहीं पता तो आप अलग अलग करके भी रख सकते हैं। सबसे पहले हमने हिंज के 2 स्क्रूज लगा दिए, फिर हमने जो बैटरी के पतले वाले वो स्क्रूज टाइट कर दिए और बाकी के जो बेस के 6 स्क्रूज है उनको टाइट कर देना है हमने। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम एक बार सभी तरफ से चेक कर लेंगे ताकि कहीं बीच में कोई गैप न रह जाए। जहाँ आपको गैप दिखता है वहाँ पे आपने प्रेस करके इसको लॉक कर लेना है। अभी हम इसमें विंडोज़ इंस्टॉल कर लेंगे। शुक्रिया।